सीएमओ ने कार्यालय में विशेष टीकाकरण अभियान के संबंध में प्रेस वार्ता कर दी जानकारी। शाहजहांपुर के सीएमओ कार्यालय का है, जहां बुधवार की दोपहर करीब 1 बजे मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर आर.के. गौतम की अध्यक्षता में विशेष टीकाकरण अभियान के संबंध में एक मीडिया कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसमें बताया गया कि टीका रोधी बीमारियों के बचाव हेतु नियमित टीकाकरण अत्यंत ही प्रभावी है, जिसके लिए स्वास्थ्य विभाग द्वारा 9 जनवरी 2023 से विशेष टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। प्रेस वार्ता में उपरोक्त विशेष टीकाकरण अभियान के बारे में जानकारी दी गई। इस दौरान बताया गया कि खसरा और रुबेला संचारी रोग है, जिन्हें एमआर वैक्सीन की 2 खुराक से नियंत्रित किया जा सकता है। 5 वर्ष तक की आयु के बच्चों को एमआर की 2 डोज व अन्य ड्यू वैक्सीन दी जाती है एवं इसकी उपलब्धि 95% से अधिक सुनिश्चित करने हेतु समुचित किए जाने हैं। मिजल्स, रुबेला उन्मूलन एवं नियमित टीकाकरण कार्यक्रम सुदृढ़ीकरण हेतु 5 वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चों के हेड काउंट सर्वे एवं टीकाकरण हेतु विशेष टीकाकरण पखवाड़ों की तैयारियां पूर्ण कर ली गई हैं। यह अभियान आगामी 3 माह नियमानुसार चलाया जाएगा। इस कार्यशाला में मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर आर.के. गौतम, जिला प्रतिरक्षण अधिकारी डॉक्टर पी.पी. श्रीवास्तव, समस्त अपर एवं उप मुख्य चिकित्सा अधिकारी सहित एमएसओ डॉक्टर कुमार गुंजन, यूनिसेफ डीएमसी खुदा जेहरा उपस्थित रहे। इस मीडिया कार्यशाला का उद्देश्य है कि जनपद शाहजहांपुर में नियमित टीकाकरण से जो बच्चे छूट गए हैं, उन बच्चों को 100% टीकाकरण उनका किया जाए। और जैसा कि मैं बता चुका हूं कि हम लोग जो नियमित टीकाकरण से छूटे हुए बच्चे हैं, उनका पूरे जनपद में सर्वे करा लिया गया है और उन बच्चों का कैसे टीकाकरण करना है, इसका भी माइक्रो प्लान बना लिया गया है। वैक्सीन की व्यवस्था कर ली गई है और 9 जनवरी, 13 फरवरी और 13 मार्च, इन 3 माह हम लोग 15-15 दिन का विशेष टीकाकरण पखवाड़ा पूरे जनपद में आयोजित करेंगे। और इन टीकाकरण के जो दिन है, वो जो सामान्य टीकाकरण के दिन बुधवार और शनिवार है, उनको छोड़ करके सोमवार, मंगलवार, बृहस्पतिवार और शुक्रवार को टीकाकरण किया जाएगा। टीकाकरण हर जनपद के लगभग हर गांव में और शहर के लगभग हर मोहल्ले में हम सत्र लगाएंगे। बस लोगों से इतनी अपील है कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में, ज़्यादा क्या, जो भी बच्चा टीकाकरण से छूटा हो उसको लेके हमारे टीकाकरण बूथों पर आए और बच्चों को टीकाकरण से होने वाले, टीके से बचाव जो होने वाली बीमारियां, टीका लगाकर बच्चों को उन बीमारियों से बचाने में हमारा सहयोग करें। कितने साल के बच्चे से? 0 से 5 साल। इसके अलावा रविवार को भी कोई विशेष अभियान चलाया जाएगा? रविवार को हम लोग जो शहरी हमारे टीकाकरण केंद्र है, जिला अस्पताल है, जो शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है, उस पर हम लोग आगामी 15 जनवरी से ये विशेष टीकाकरण सत्रों का आयोजन किया जाएगा, जो कि रविवार से लेकर शनिवार तक होंगे, जिससे कि जो शहर में हमारी ऐसी आबादी है जो काम पर बाहर होने की वजह से बुधवार और शनिवार को टीकाकरण नहीं अपने बच्चों का करा सकती है, वो लोग रविवार को आकर अपने बच्चों का भी टीकाकरण करा सकते हैं।